कल 27 जून को भारी वर्षा की संभावनाओं के कारण माननीय प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी का लालपुर और पकरिया का कार्यक्रम स्थगित किया जा रहा है। कल हजारों हजार की तादाद में जनता का समुद्र लालपुर उमड़ने वाला था, लेकिन भारी बारिश के पूर्वानुमान के कारण जनता को किसी तरह की कोई परेशानी ना हो, ये माननीय प्रधानमंत्री जी चाहते हैं। और इसलिए अगर भारी बारिश हुई तो आने जाने वाली जनता को बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए दौरा स्थगित किया जा रहा है। दौरा कैंसिल नहीं हुआ, जल्दी ही नई तिथि मौसम की स्थिति देखते हुए प्रधानमंत्री जी के लालपुर और पकरिया दोनों जगह आगमन की तय की जा रही है। प्रधानमंत्री जी बहुत संवेदनशील है और इसलिए उन्होंने ये फैसला लिया है। मैं जनता को यह अपील करता हूं कि निराश होने की आवश्यकता नहीं है। माननीय प्रधानमंत्री जी जल्दी हमारे बीच आने वाले हैं। हमारा टेंट, पंडाल और सारी व्यवस्थाएं वहां यथावत खड़ी रहेगी, क्योंकि अतिशीघ्र माननीय प्रधानमंत्री जी आएंगे और जल्दी हम आपको तिथि बताएंगे। लेकिन भोपाल का माननीय प्रधानमंत्री जी का दौरा यथावत है। धन्यवाद। ये हो जाए कि भारी वर्षा